दोस्तों, भारत में एक ऐसा शहर है जहां पर ट्रेन समुद्र के बीच से होकर गुजरती है। इस सफर के दौरान समुद्र की लहरें ट्रेन से टकराती हैं और यात्रियों को रोमांच के साथ काफी डर भी लगता है। चलिए जानते हैं। दरअसल रामेश्वरम के पंबन ब्रिज रेलवे ट्रैक पर ट्रेन समुद्र के बीच से होकर गुजरती है और ये लगभग 2 किलोमीटर लंबा है। समुद्र के बीचों बीच बनाया गया ये रेलवे ट्रैक इंजीनियरिंग का एक नायाब नमूना है, जिसे 1914 में बनाया गया था और ये पिछले 100 साल से अटूट खड़ा है और एक हमारे नेताओं के बनाए आजकल के पुल हैं जो आए दिन टूटते रहते हैं।